तो अब इसको रिवील करते हैं 1 2 एंड 3। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू लेजी व्लॉग्स। तो कैसी अपनी लेजी फैमिली, आई होप सारे अच्छे होंगे। तो आज आपको बताएं कैसी वीडियो है हमारी, कौन सा व्लॉग है। तो आज काफ़ी स्पेशल व्लॉग होने वाला है आप लोगों के लिए और मेरे लिए भी, क्योंकि आज बहुत अच्छा दिन है मेरे लिए। ऐसे तो मैंने बाइक कुछ दिन पहले ही डिलीवरी ले ली। आई थिंक ये जो मैं व्लॉग आज बना रहा हूँ तो उसके एक दिन पहले मैंने डिलीवरी ले ली थी, बट आप लोगों के लिए नहीं बना सका था क्योंकि अंधेरा हो चुका था। तो मैंने सोचा कि क्या ही बनाऊँ अब व्लॉग। तो आज आप लोगों के लिए स्पेशली मैं अनबॉक्सिंग मतलब रिवील करने वाला हूँ मेरी बाइक को। तो आज मेरे फ्रेंड की शॉप पे हम लोग जाने वाले हैं, वहाँ पर थोड़ा वो शॉप सजा दी है और बाइक हमारी लगा दी वहाँ पे। एंड मुझे नीचे कमेंट करके बताओ कि कौन सी बाइक है। तो सही जवाब देना अभी जाके, कोई वीडियो आगे स्किप मत करना। तो अभी जाके कमेंट कर दो। एंड मेरे भाई लोग, मैं आपको दिल से कसम से मैं बोल रहा हूँ कि भाई आप लोगों का काफ़ी अच्छा सपोर्ट आया मेरे चैनल पे, इतना अच्छा सपोर्ट आया। तो ऐसे ही सपोर्ट बनाए रखना। वीडियो को लाइक कर दो, अभी जाके नीचे कमेंट करो अच्छे से अच्छे, और शाउट आउट लेना। इस वीडियो में शाउट आउट नहीं दे रहा हूँ, तो शाउट आउट लेना अगली वीडियो में। एंड वो मैं बताना चाहता हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना। और मेरे भाई लोग, आप लोगों की वजह से इधर तक मैं आया हूँ। मेरे ऑलमोस्ट 80 के सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुके हैं। तो मैं यही सिर्फ बताने वाला हूँ आप लोगों को कि ये बाइक जो मेरी आई है सिर्फ आप लोगों के लिए ही आई है। वैसे ये बाइक मैंने ली है वो लोन पे ली है। एक काम करते हैं, सारा कुछ बाद में डिटेल बताता हूँ, पहले बाइक अनवील करते हैं फटाफट। आप लोग बहुत ही इंतज़ार कर रहे हैं मुझे पता है। तो पहले बाइक अनवील करते हैं एंड उसके बाद आपको सारा कुछ बताता हूँ बाइक के बारे में। हेलो दोस्तों, जैसे कि आप जानते हो कि कोरोना वायरस के चलते आमदनी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गई है। लॉकडाउन से पहले मैं बस हॉबी के लिए कसिनो गेम खेलता था, लेकिन अब आप कसिनो खेल के ही ढेर सारी अर्निंग कर सकते हो। ज्यादातर साइट स्कैमर ही होते हैं, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप फोराबेट पर ही खेलें। तो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि कैसे खेलें। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि मैंने पहले ही स्पिन पर 2000 रुपए जीत लिए। तो चलिए एक और बार स्पिन करते हैं। तो इस बार हमने 3750 रुपए जीत गए। वाओ, अमेजिंग। जैसे कि आपने देखा, हमने 20 सेकंड में ही 5000 RS जीत लिए। तो आप अभी चमत्कार का इंतजार मत करिए, डिस्क्रिप्शन में से फोराबेट को डाउनलोड करिए और खूब पैसे कमाइए। मिनिमम डिपॉजिट 300 RS है, लेकिन आप उससे ज्यादा भी कर सकते हो। तो किस बात का इंतजार, फोराबेट में जाइए और खूब सारे पैसे कमाइए। तो आगे हम लोग बाइक की तरफ। एंड बाइक अभी मैं रिवील करने वाला हूँ। तो ये बाइक सिर्फ आप लोगों के लिए, मतलब आपकी वजह से ही आई है मेरे पास। तो आपको एक बार बहुत ज़्यादा मैं थैंक यू बोलने वाला हूँ। एंड ये मेरे बेस्ट फ्रेंड की शॉप है, वहाँ जहाँ मैं रिवील कर रहा हूँ। इसमें बाइक डिलीवरी ले चुका था। तो अब इसको रिवील करते हैं 1 2 एंड 3। आपने बाइक को तो देख लिया, तो अभी आपको मैं सही से दिखा देता हूँ बाइक। एंड दिल से भाई कसम से मैं थैंक यू बोलना चाहता हूँ। वॉइस क्वालिटी थोड़ी ख़राब होगी क्योंकि मैंने अभी माइक नहीं लगाया, तो नॉइस थोड़ा ज़्यादा आ सकता है। पर कसम से यार, बाइक आपने देखी, सिनेमैटिक्स भी देखे, कितनी प्यारी बाइक है यार, ब्लैक कलर में। एक काम करता हूँ, एक वॉकराउंड पूरा दे देता आपको बाइक का। एंड उसके बाद थोड़ी सी मोटो व्लॉगिंग भी हो ही जाए। तो ये रही अपनी R15 V3। तो भाई कसम से इस बाइक लेने के लिए भाई बहुत तड़पाता था, तुम्हारा भाई बहुत तड़पता था। फाइनली आज ये आप लोगों की वजह से मेरे पास आ चुकी है बाइक। एंड बाइक का लुक आप देखो भाई, कसम से मतलब यार लुक देखो एक बार, रुको आपको दिखाता हूँ कितना प्यारा लुक आ रहा है गाड़ी का। कसम से यार झूठ नहीं बोल सकते। एंड बाइक काफ़ी मिंट कंडीशन में। एंड बाइक कब का मॉडल है, कितने मिली, सारा कुछ मैं आपको बताऊंगा मोटो व्लॉगिंग के। तो पहले गेस कर लो कि बाइक कैसी है, नीचे कमेंट करके मुझे बताओ कि बाइक कैसी लग रही है आप लोगों को। तो मुझे तो बहुत ज़्यादा प्यारी लग रही है बाइक। एंड चलो एक काम करते हैं, मोटो व्लॉगिंग में ही जाते हैं। तो बाइक तो आप तो देख ही ली। तो भाई ग्लव्स भी देखो, तुम्हारे भाई ने नए ग्लव्स ले लिए हैं।
एंड अभी बाइक पे चलते हैं, बाइक पे थोड़ी बहुत बात करते हैं। भाई क्या लग रही है, एक बार देखो मेरे कैमरे के व्यू से, कितनी प्यारी लग रही है यार बाइक हमारी, भाई साहब। एंड यार कसम से सच्चे दिल से आप लोगों को, मैं सच्चे दिल से आप लोगों को थैंक यू बोलना चाहता हूँ। तो भाई इसी मौके पे आप वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। तुम्हारे भाई ने बहुत मेहनत से लिए बाइक, कसम से बताऊँ तो बहुत ज़्यादा मेहनत से लिए। काफ़ी लोग मेरी बाइक देखी, पता नहीं जेलिस भी होंगे या खुश होंगे, मुझे कुछ नहीं पता, बट यार तुम्हारे भाई ने अपने खुद के दम पे लिए बाइक। क्योंकि ये बाइक अगर मैं बताऊं तो ये मैं बाइक ये मैंने बाइक EMI पे लिए, मतलब लोन पे लिए बाइक। तो सोच सकते हो यार कि मेरे पास इतने पैसे वगैरह नहीं थे, तो मैंने थोड़े बहुत डाउन पेमेंट भर के, और जिसके वहाँ से मैंने ली है वेलकम मोटर्स से, हमारे सूरत में ये वेलकम मोटर्स, तो वहाँ से ली मैंने, वहाँ EMI वगैरह भर के मैंने मतलब ले ली है बाइक। तो धीरे धीरे इसके EMI कंप्लीट करके गाड़ी पूरी कंप्लीट अपनी हो जाएगी। बाकी तो गाड़ी अपनी है ही। तो चलते हैं मोटो व्लॉगिंग की तरफ एंड मज़ा आएगी थोड़ी। तो ये हमारी बाइक एंड तुम्हारा भाई देखो एकदम मस्त घड़ी वड़ी नए कपड़े पहन के, क्योंकि आज है हमारे घर पे थोड़ा सा वेडिंग वगैरह, तो वीडियो थोड़ी सी लेट आ रही है और मेरा भाई पीछे बैठा हुआ है यहाँ पे। तो मिरर देखो भाई, बाइक के मिरर, और ये जो विंडशील्ड है, जो इसका जो ये है बबल वाइज़र लगाया हुआ है, वाइज़र जो है, एंड इसके नीचे एक विंग लेट लगाई हुई है। खाली इतने दो ही मॉडिफिकेशन कराए बाइक में, ऑलमोस्ट सारा कुछ तो स्टॉक ही है बाइक में। एंड भाई देख सकते हो क्या कूल है भाई, तो एक बार चला के दिखाता आपको। एंड भाई बाइक एक बात मैं सच्चे कहना चाहता हूँ कि भाई मैंने बिलीव करा था, हाँ मैंने खुद पे भरोसा करा था कि भाई हाँ मैं बाइक लूँगा, बट मुझे इतना भरोसा नहीं था कि मैं खुद के दम पे ले लूँगा बाइक। तो ये सब आपकी तो दुआ से हुआ है, तो मैं क्या ही बताऊँ यार। मैं इतना आज इतना खुश हूँ ना यार, मैं कसम से इतना खुश हूँ, मैं नहीं बता सकता। एंड आप लोगों ने इतना अच्छा सपोर्ट करा मेरे चैनल को, इतना ज़्यादा ग्रो करने में मेरी मदद करी। एंड भाई काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल आपसे तो पूछना रही गया। तो हमारी बाइक देखो भाई है ब्लैक, पूरी ब्लैक, मतलब तो मुझे जल्दी से नीचे कमेंट करके बताओ कि हमारी बाइक का नाम क्या रखे यार। कसम से मुझे जल्दी बताओ, क्योंकि मुझे इसका नाम रखना है, क्योंकि मुझे इतना एक्साइटमेंट हो रहा है कि मैं इसका नाम क्या रखूं। वैसे तो मैंने एक नाम सोच के रखा है, बट अगर आप लोग उससे भी अच्छा नाम बता दोगे तो हम वो नाम रख देंगे। चाचा देख के चला लो थोड़ा आगे से, तो आप लोग जो नाम बताओगे हम वही नाम रख लेंगे। जितनी तारीफ़ करूँ उतनी कम है भाई यार, इतनी ब्यूटीफुल लग रही है बाइक। एंड मेरे भाई लोग यार कसम से फिर से एक बार दिल से, मैं यार दिल से भाई कसम से यार झूठ नहीं बोल रहा यार, दिल से आप लोगों का शुक्रिया करना चाहता हूँ, क्योंकि ये बाइक आप लोगों की वजह से ही आई है। तो मैं ये हमारी लेज़ी फैमिली का एक नया मेंबर बन चुका है, तो मैंने बताया नए मेंबर का नाम तो होना चाहिए यार कुछ, तो नए मेंबर का नाम फटाफट से बता दो। तो अब काफ़ी लोग पूछेंगे कि बाइक कितने की है, कहाँ से ली और सारा कुछ, तो मैं बताना चाहता हूँ कि ये बाइक है 2019 अगस्त मॉडल। एंड ये जो है वर्जन 3 है, R15 का वर्जन 3, एंड काफ़ी मिंट कंडीशन में बाइक आई है मेरे पास। एंड ये मुझे पड़ी है 1,10,000 रुपीज़, 1,10,000 की पड़ी है। एंड इसको मैं लोन पे कराऊँ तो मुझे करीब करीब पड़ी जा रही 125 की पड़ी जा रही, मतलब 1,25,000 की पड़ी जा रही बाइक। अपने पास तो भाई केस वगैरह तो थे नहीं, तो हमने इसको लोन पे ही कराया, क्योंकि हमारी लेज़ी फैमिली को भाई कुछ नया चाहिए था, कुछ नया मांगता है, मतलब कि भाई कुछ इंटरेस्टिंग लाओ। तो तुम्हारा भाई ले आया सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग, और इससे ज़्यादा इंटरेस्टिंग क्या मांगोगे। तो भाई तुम्हारा भाई लेके आ गया इंटरेस्टिंग, तो भाई फटाफट से लाइक कर दो इसी बात पे। एंड भाई मुझे नीचे कमेंट करके बताओ कि इसका नाम क्या रखे, फटाफट से मुझे नीचे कमेंट करके बताओ। एंड भाई वही बात अगेन एंड अगेन। एंड बाइक चलने में क्या ही मस्त, क्या ही स्मूथ, एकदम मिंट कंडीशन में मिली है। और ये बाइक का नंबर ऑलमोस्ट है GJ05 SX, हाँ GJ05 SX53 है, तो काफ़ी अच्छा नंबर है इस बाइक का। एंड भाई साहब क्या बताऊँ यार, क्या मतलब क्या ही मैं बोलूँ, मेरे को समझ ही नहीं आ रहा है। एंड यार आप ही लोगों की वजह से सारा कुछ हुआ है। एंड भाई क्या गाड़ी भागती है, मतलब क्या ही बताओ आप लोगों को, इतनी प्यारी बाइक मैंने कसम से अभी तक नहीं देखी। क्या हुआ यहाँ, लगता है कुछ हुआ है क्या, बंद हो गई गाड़ी। एंड मेरे भाई लोग, मैं आप लोगों को यही बताना चाहता हूँ कि बहुत बड़ा थैंक यू कहना चाहता हूँ आप लोगों के इस सपोर्ट को, इस सारा कुछ को मैं सपोर्ट करना, मतलब आपने इतना सपोर्ट करा है कि मैं क्या ही बताऊँ मेरे भाई लोग आपको। तो ऐसे ही प्यार दिखाते रहना फ्रेंड्स।
आपको अच्छे से अच्छा कंटेंट मेरे चैनल पे मिलने वाला है, तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। एंड अब इसकी नेक्स्ट वीडियो आने वाली है कुछ ही दिनों में, मतलब मैं अब थोड़ा फास्ट करूँगा कि व्लॉग डाल सकूँ, जल्दी से जल्दी व्लॉग डालने की कोशिश करूँगा। अभी तो थोड़ा वेडिंग वगैरह एंड थोड़ा से प्रॉब्लम हो रही थी, पहले तो गाड़ी की वजह से मैं रुक गया था, तो जल्दी से जल्दी मैं ट्राई करूँगा कि व्लॉग आए मेरे जल्दी से जल्दी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड गाड़ी कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट करके बताओ। तो अब मिलते हैं, बाय।